मोमेंट्स जब खिलाड़ियों ने क्रिकेट ग्राउंड पे चिड़िया मार दी थी। थर्ड नंबर पे आता है एक मैच चल रहा था जहां पे एक प्लेयर शॉट मारता है और फील्डर जब वो थ्रो कर रहा होता है बॉल तो वो सीधा जाके चिड़िया पे लगती है और वो चिड़िया मर जाती है। दूसरे नंबर पे आता है आरसीबी वर्सेस लखनऊ का मैच चल रहा होता है जहाँ पे मैक्सवेल बैटिंग कर रहे होते हैं, बीच में ही ईगल आ जाती है और वहीं पे मैच रोक दिया जाता है और ईगल मरती नहीं है बल्कि अपना नाश्ता लेने आती है। और फर्स्ट नंबर पे आता है जहाँ पे बिग बैश लीग का मैच चल रहा था और एक शॉट लगता है वहाँ पे सीधा जाके पिजन पे लग जाता है और पिजन जो है वो बेहोश सा हो जाता है और फील्डर आते हैं और पिजन को उठा के सीधा बाउंड्री के बाहर कर देते हैं, लेकिन पिजन जो है एकदम से उठ के जिंदा खड़ा होता है और पूरे ऑडियंस पे क्या धमाकेदार शोर मच जाता है।